तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप विदाउट कॉपीराइट के साउंड इफ़ेक्ट्स कहां से ले सकते हैं जो अपनी वीडियो में यूज़ करो। जैसे कॉमेडी हो गया, व्लॉग हो गया, या कोई भी फ़नी वीडियो होता है तो उसमें साउंड इफ़ेक्ट्स लगते हैं, पर आप सभी प्लेटफॉर्म से वो साउंड इफ़ेक्ट नहीं उठा सकते हो। अगर कहीं और से डाउनलोड करके डालोगे, कहीं गूगल से, इंस्टा से, फेसबुक से, तो उसमें कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है। ठीक है, तो मैं आज आपको ऐसा एक प्लेटफॉर्म बताऊंगा, ऐसी एक वेबसाइट बताऊंगा जहां से आप बिल्कुल ईजिली डाउनलोड कर सकते हो साउंड इफ़ेक्ट, और कोई कॉपीराइट का इश्यू नहीं आएगा और आप डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। तो पहले आप ये साउंड इफ़ेक्ट सुनो, फिर ये सुनो, फिर ये सुनो। ठीक है, अगर ऐसे ही आप कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट्स चाहते हो तो आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ठीक है, मैं जैसे ओपन कर रहा हूँ, ब्राउज़र को ओपन कर लिया। जैसे ओपन करोगे तो आपको सर्च बार में जाना है, यहाँ पे लिखना है माई इंस्टेंस। ठीक है, जैसे मैं लिख दिया माई, यहाँ पे मुझे लिखना है माई इंस्टेंस। ठीक है, जैसे माई इंस्टेंस डालकर सर्च करोगे, फर्स्ट जो वेबसाइट दिखे उस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, तो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखो, दूसरी देखो, और देखो, और देखो। तो यदि आपको इसे डाउनलोड करना है तो आप कैसे डाउनलोड करोगे, तो उसी जैसे मैं फा वाला डाउनलोड करने जा रहा हूँ, तो उसके नीचे आपको क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको नीचे इंस्टॉल करना है। यहाँ पे डाउनलोड का एक ऑप्शन दिखेगा नीचे, डाउनलोड MP3। ठीक है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे, डाउनलोड अगेन पे क्लिक करोगे, आपका डाउनलोड होने लगेगा। ठीक है, डाउनलोड हो गया है, हो चुका है। ठीक है, अगर आपको इसे यूज करना है किसी वीडियो में, या VN पे चले जाओ, कैपकट पे चले जाओ, इंसर्ट पे चले जाओ, या फिल्मोरा पे चले जाओ, किसी भी ऐप पे आने के बाद आप इसे एडिट कर सकते हो। ठीक है, जैसे मैं अपना VN को खोलता हूँ। ठीक है, जैसे VN पे जाते हैं तो आपको बताएंगे कैसे आपको यूज़ करना है। ठीक है, तो VN पे गए, जैसे मैं अपना ये फ़ोटो ले लिया। ठीक है, जैसे मैं ये ले लिया, अब फिर जाएंगे हम म्यूजिक पे। ठीक है, म्यूजिक पे जाने के बाद जाएंगे माई म्यूजिक पे। ठीक है, माई म्यूजिक पे जाने आया है एक ऑप्शन म्यूजिक लाइब्रेरी। ठीक है, उस पे जाने के बाद आप देख सकते हो, देखो फा वाला आ गया। ठीक है, ये देखो। ठीक है, आप इसे सही कर दो और आपकी वीडियो में ये एडजस्ट हो जाएगा। जहाँ पे आपको एडजस्ट करना है वहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो इसे। ठीक है, तो इस चैनल पे मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव आपको वीडियो दूंगा। और ये भाई वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आप फ्री है भाई साहब, आप जितने चाहे उतने साउंड इफ़ेक्ट्स ले सकते हैं, कोई कॉपीराइट का इश्यू नहीं है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।